देख लो पास पास से वीडियो मेरे भाई, बिल्कुल पास पास से। ठीक है भाई, लाल परी कबूतरों की बिल्कुल पास पास है भाई। देखो भाई 10 पीस है भाई मेरे। डिम्पी बोल रहा हूँ, घटा क्वालिटी भाई अच्छी लाता हूँ मैं। देख लो मेरे भाई, समझ में आते हैं तो लाल परी कबूतर भाई रास्ता करो, नहीं तो मेरा भाई शौक करो। ठीक है भाई 10 पीस है टोटल। डिम्पी बोल रहा हूँ कटुआ से भाई। 10 पीस लाल परी कबूतर हैं, अच्छी क्वालिटी के अंदर हैं। बच्चों के लिए उड़ा लो, जो आपका मन करेगा करो। क्वालिटी देख लो भाई इनकी। प्रिंट देख लो, लाल परी कबूतर है भाई।